बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं हकीम शहबाज अहमद ख़ान बलूच। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज बात होगी खराटों पे, जो कि एक बहुत अहम मसला है। अगर खराटे थोड़े बहुत हों तो इससे कोई प्रॉब्लम पैदा नहीं होता। अगर खराटे बहुत ज़्यादा आते हों तो इससे बहुत से तिब्बी मसाइल पैदा हो सकते हैं। जब मरीज़ सो रहा होता है तो उसकी सांस वाली नाली जो है वो बंद हो जाती है, और बंद होने की वजह से ना तो सांस अंदर जा पाती है और ना ही ऑक्सीजन अंदर जाती है। इसी दौरान में मरीज़ की आँख खुल जाती है, और आँख खुलने की वजह से फिर सांस बहाल होता है। तो यही सिलसिला जो है सारी रात जारी रहता है। अगर खराटे इतने ज़्यादा हों कि दूसरे कमरे तक आवाज़ जाए और साथ ही साथ सो रहा और उससे भी वो परेशान हो, तो इससे बहुत से मसले पैदा हो सकते हैं। मिसाल के तौर पे हाई ब्लड प्रेशर का मसला हो सकता है, शुगर का मसला हो सकता है, दिल के अमराज इससे पैदा हो सकते हैं, और फालज वगैरह होने के चांस भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो जब इंसान रात को सोता है तो उसकी सांस वाली नाली बंद होने की वजह से, ऑक्सीजन और सांस अंदर ना जाने की वजह से सारी रात वो इसी कश्मकश में रहता है, और इससे नींद भी पूरी नहीं होती। तो जब वो सुबह को उठता है तो वो थका थका सा महसूस करता है, क्योंकि रात को सोने का मकसद तो ये है कि इंसान जब सुबह उठे तो फ्रेश हो और अपने रोज़मर्रा के जो काम है वो सही तरीके से अंजाम दे सके। लेकिन नींद पूरी ना होने की वजह से वो अपने काम जो है वो सुस्त करता है, और इस तरह काम भी पूरे नहीं कर सकता। अगर वो मरीज़ ड्राइवर हो और वो ड्राइविंग कर रहा हो तो उससे एक्सीडेंट के चांस भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और खराटों वाला मरीज़ जब उसकी नींद पूरी नहीं होती तो उसके फ़ैसला करने की सलाहियत भी जो है वो कमज़ोर हो जाती है। इसलिए खराटों को मामूली नहीं समझना चाहिए। तो इसके लिए आज जो रेमेडी तरतीब दी गई है वो कमाल की रेमेडी है, और चंद दिनों में आप खराटों से निजात हासिल कर सकेंगे। लेकिन रेमेडी की तरफ जाने से पहले मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, और जो मेरे चैनल पे नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए रेमेडी की तरफ चलते हैं, जो कि कमाल की रेमेडी है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये है मलट्ठी। आप देख सकते हैं ये है मलट्ठी। तो ये मलट्ठी लेनी है आपने 40 ग्राम, और दूसरे नंबर पर है ज़ीरा सफेद, ये आपने लेना है 20 ग्राम, और तीसरे नंबर पर है सब्ज़ इलायची, ये आपने लेनी है 20 ग्राम, और उसके बाद है फलफल स्याह काली मिर्च, ये आपने लेनी है 2 ग्राम, और इसके बाद जो 5वें नंबर पर है वो है दालचीनी। ये आप देख सकते हैं ये है दालचीनी, ये भी आपने लेनी है 2 ग्राम, और उसके बाद ये है पुदीना भी आपने जो है वो 2 ग्राम ही लेना है। यानी कि मलट्ठी 40 ग्राम, ज़ीरा सफ़ेद 20 ग्राम, इलायची सब्ज़ 20 ग्राम, मिर्च स्याह यानी कि फलफल स्याह जो है वो 2 ग्राम, दालचीनी 2 ग्राम, और पुदीना 2 ग्राम। तो आपने करना क्या है, इन तमाम अद्वियात को लेकिन ये जो मलट्ठी है आपने कोशिश करना है या तो इसको वाश करके खुश्क कर लें, या फिर इसका ऊपर वाला जो छिलका है वो उसको उतार दें, और उसके बाद इसका वज़न पूरा करके तो आपने इसको ग्राइंड कर लेना है। सारी मेडिसिन ग्राइंड करके तो उसके बाद 100 ग्राम आपने शहद डाल के इसको सारी दवाई को एक माजून की शक्ल में आपकी दवाई जो है वो तैयार हो जाएगी। तो इसको आपने इस्तेमाल कैसे करना है, रात को सोते वक्त
نیم گرم پانی کے ساتھ اس کی ایک چھوٹی چمچ رات کو سوتے وقت آپ نے کھانی ہے۔ 15 دن، کم از کم آپ 15 دن استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ خراٹوں سے نجات حاصل کر سکیں گے۔ اور اس کے بعد اور کیا کرنا ہے، آپ نے یہ زیتون کا تیل ایک ڈراپر میں ڈال لیں اور ایک ڈراپس نوز اندر سے صاف کرنے کے بعد رات کو سوتے وقت اس کا ایک ڈراپس جو ہے ناک میں ڈال کے سونا ہے۔ اور جب سونا ہے تو کروٹ کے بل سونا ہے، نہ تو آپ نے سیدھا سونا ہے اور نہ ہی الٹا سونا ہے، کروٹ کے بل سونا ہے۔ جیسے انسان کو سردی لگتی ہے تو وہ جیسے اپنی ٹانگیں آگے پیٹ کی طرف کو کر کے سوتا ہے، اگر آپ اس پیٹ کی طرف جتنا کر کے سوئیں گے اتنا ہی آپ اس بیماری سے جلدی نجات حاصل کر سکیں گے۔ تو میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس بیماری سے نجات دے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔